तो हेलो दोस्तों। तो एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि सुबह सुबह मन हुआ कि चलो चलते हैं मायापुर की ओर, जहाँ पे इस्कॉन मंदिर है। तो हम निकल पड़े इस्कॉन के तरफ। गूगल में मैप ओपन किया और रास्ता देखा और निकल पड़ा। तो जाते जाते नज़ारा तो बहुत अच्छा लगा। ये रोड इतना अच्छा था कि बार बार ये जर्नी करने के लिए आपको मन करे। और ये जर्नी बिल्कुल भी आपको मन शांत कर देगा एकदम। तो हम पहले ही पहुंच गए मंदिर दर्शन के लिए। तो ये मायापुर का जो इस्कॉन टेम्पल है, इस्कॉन टेम्पल ये नहीं था। हम पहले आके पहुंचे नवद्वीप धाम। नवद्वीप धाम के ये नरहरि धाम था, जहाँ पे हम लोग पहले जाके पहुँचे, जहाँ पे ये कुछ 60 फीट का महाप्रभु का मूर्ति बनाया गया था। इतना अच्छा नज़ारा था, आगे देखो हम दिखाएंगे। बहुत काफ़ी अच्छा नज़ारा था। पहले अगर आप लोग नवद्वीप आए तो आपको नवद्वीप में गौरांग महाप्रभु का जो जन्म स्थान था उनसे सभी नज़दीक है, आसपास ही है सब कुछ। ये सब आपको देखने का मिलेगा नज़ारा। काफ़ी अच्छा था, हम बहुत इन्जॉय किए। आप भी कभी उधर घूम के आओ, बहुत अच्छा लगेगा। जय जगन्नाथ। यहाँ नृसिंहदेव थे और उसके बाद एक श्री कृष्ण का मूर्ति था। तो वहाँ पे बोला जाता है, ये मान्यता है कि जो भी बोला जाता है वो पूर्ण हो जाता है। इच्छा पूर्ण करी गोपाल बोला जाता है। तो अगर आपको भी कुछ मांगना है तो वीडियो के माध्यम से मांग सकते हो, फिर देखो क्या होता है। यहाँ पे कोई अनजान बच्चा था जो मेरे गोद में चढ़ने के लिए जिद कर रहा था, तो हम गोदी पे उठाए थोड़ी देर के लिए। हमको भी अच्छा लगा। इसके बाद हम लोग आ गए श्री कृष्ण गौरांग महाप्रभु का जन्म स्थान में। उसके बाद होटल में थोड़ा स्टे करके फ्रेश होके शाम को निकल पड़ा इस्कॉन मंदिर के तरफ। जो बाजू में आपको दिख रहा है वो नया वाला इस्कॉन मंदिर है, जो सामने दिख रहा है ये पुराना इस्कॉन मंदिर है। दर्शन हो गया। दर्शन होने के बाद जब बाहर निकला तो देखा आजू बाजू ज़्यादातर लोग नहीं थे, पूरा अंधेरा अंधेरा था, पूरा लाइट भी ऑफ हो गया था। उसके बाद
खाने के लिए गया, मतलब वहाँ पे प्रसाद मिलता है, वो प्रसाद बैठ के खाना पड़ता है, तो हम लोग बैठ के नहीं खाए, हम पार्सल ले लिए। वहाँ पे पार्सल लेने के बाद डायरेक्टली आ गया होटल में आके खाया। ये प्रसाद इतना अच्छा लगता है खाने के बाद, आपका अगर तबीयत भी ख़राब रहे तो आप सुस्त महसूस करोगे खाने के बाद। हम उसके बाद आ गए, नदी क्रॉस करके हम लोग फिर से नवद्वीप आ गए, वहाँ पे स्टे किया था। फिर वहाँ पे सुबह सुबह निकल पड़ा, नवद्वीप के जो भी घाट है वो सब देखते हुए। बाइक में थे तो बहुत इजी हुआ वहाँ तक जाने के लिए। वहाँ से थोड़ा बहुत गंगा का जल लिया, फिर आया। जाते वक्त जैसा नज़ारा था, आते वक्त उससे भी अच्छा लग रहा था, क्योंकि वहाँ पे जाके मन इतना अच्छा हो गया था। यही रास्ता, सेम रास्ता, जाते वक्त भी अच्छा लग रहा था, आते वक्त और भी अच्छा लगा। तो आप भी कभी अगर छोटा ट्रिप प्लान कर रहे हो तो ज़रूर नवद्वीप मायापुर घूम के आना। और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो और कुछ कमेंट करो, ताकि अच्छा लगे, हम भी मोटिवेट होए और आपको ऐसा वीडियो दे पाए। और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना, क्योंकि हम नया चैनल है तो अच्छा लगता है ये सब होने के बाद।